हाँ प्रधानमंत्री जी को दे रहा हूँ मैं। हाँ दीजिए दीजिए। जी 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 जी। हेलो। हाँ नमस्कार, केम छो? सारा बहन के जो हाँ हूँ एकदम बराबर फिट। तबियत पानी कैसा है आपका? मेरा तबीयत पानी बिल्कुल ठीक है और मैं बहुत काम कर रही हूँ अभी भी। हाँ वो तो आप उसके बिना रह ही नहीं सकते। हाँ किट बनवाने में और जो भी करना है करती रहती हूँ। क्या आप हाल है? लोगों का मूड कैसा है पब्लिक का? पब्लिक का मूड, पब्लिक को पूछते हैं भाई कौन अच्छा है तो कहते हैं मोदी जी अच्छे हैं। आपके लिए मैं इतना कह सकती हूँ कि लोगों के दिल में आपके लिए दुआई है, आप जियो हजारों साल। नहीं, अपन मिलकर के ये संकट में से देश को निकालने बस। अरे आपने जो किया है वो तो अमेरिका और ब्रिटेन और वो सब देखते रह गए। आपने जो किया है आपने सबको जो है सुपरसीड कर दिया। रोज न्यूज पढ़ते हैं तो लगता है कि हमारा मोदी, मतलब क्या कहूँ मैं। आप बताइए। बस ऐसे ही मैंने कहा पुराने ऐसे ही नमस्ते करने के फोन किया था। मैंने कहा साहब पुराने लोग जिनके साथ मैंने काम किया है और ये संकट की घड़ी में भी अभी पुराने लोग काम में लगे हुए हैं, तो मैंने कहा नमस्ते कर लूँ, बस इसलिए फोन किया था। बहुत अच्छा किया। हम तो आपको जो है, हाँ जी। आप बताएं। बस कुछ होगा तो मैं जरूर बताऊंगा। मैंने सिर्फ नमस्ते करने के लिए फोन किया था सारा जी। सर आपका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन, बहुत अच्छा लगा सर। मैं उनकी बहू बोल रही हूँ, क्या शुभ नाम बेटा? रक्षा भंडारी सर, अच्छा अच्छा अच्छा। महिला मोर्चा का जिलाध्यक्ष। महिला मोर्चा की जिलाध्यक्ष हूँ सर। उसको भी लीडर बना दिया। सर बहुत अच्छा लगा आपसे बात कर आपको बहुत बहुत दुआएं सर। आज तो मेरा खून बढ़ गया, खून। आपने जीवन भर मेहनत की है सारा जी, पूरा परिवार लगा रहा आपका जी। बहुत अच्छा लगा आपकी बात सुन के। अच्छा जी, नमस्कार सर नमस्कार, नमस्कार सर, बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। नमस्कार।